भारतीय सेना का एक जवान क्रूज शिप से घर लौट रहा था। शिप तेजी से समंदर के बीचों बीच बढ़ रहा था। सभी यात्री समंदर के नजारों में खोए हुए थे। तभी एक आतंकी डेक पर बैग फेंककर समंदर में कूद गया। बैग से टिक टिक की आवाजें आने लगी, जैसे उसमें टाइम बम हो। सभी यात्री डर के मारे चीखने लगे। तभी जवान ने बिना वक्त गंवाए बैग की तरफ दौड़कर बैग खोला। उसमें एक बम था जिसके फटने में सिर्फ 7 सेकंड बचे थे। जवान ने फौरन बैग उठाया और पूरी ताकत से बैग को समंदर में फेंक दिया, जिससे जबरदस्त धमाका हुआ और शिप पूरी हिल गई। जवान ने सब यात्री सुरक्षित बचा लिए, लेकिन किसी ने जवान को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।